नमस्कार दोस्तों, क्या है सरकार का रील कॉन्टेस्ट जिसमें मिलेगा 15,000 तक का इनाम। डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के 10 साल होने पर सरकार ने रील कॉन्टेस्ट शुरू किया है, जिसमें प्रतियोगियों को एक मिनट की रील बनानी होगी। बतौर सरकार, प्रतियोगी विभिन्न सेवाओं पर डिजिटल इंडिया के प्रभाव और उमंग व डिजिलॉकर जैसे प्लेटफॉर्म के अनुभव पर रील बना सकते हैं। ये प्रतियोगिता 1 अगस्त तक चलेगी और शीर्ष 10 विजेताओं को 15,000 रुपये मिलेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।